इस बार तो स्पीड ब्रेकर को हमको खुदाना ही पड़ेगा। अरे वाह, क्या कर रहा है स्विफ्ट वाला बीच में। स्विफ्ट वाले को बहुत जल्दी है। मेरे को लगता है मेरे को अभी ये ट्रक के पीछे ही चलानी पड़ेगी, ओवरटेक करने का तो मौका ही नहीं मिलेगा। अगर आपको भी इसी तरह के गेम्स को अपने मोबाइल में खेलना है तो आज मैं पूरा प्रोसेस बताता हूँ कि कैसे खेले। उसके लिए आपको मेरी प्रोफाइल में जाना है, वहाँ आपको ये वेबसाइट में जाना है, वहाँ आपको ढेर सारे गेम्स मिलेंगे। जो भी आपको पसंद आए वो खेल लीजिएगा। धन्यवाद।